कैसीनो की बोट लेने जा रहे हैं। अरे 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 शायद आप लोगों को ना पता हो, यहाँ पर एक बोट भी है। मैंने कहाँ पर देखी है वाली बोट, चलिए आपको दिखाते हैं। चलिए देखते हैं। अरे बोट कहाँ गई? वो रही बोट उधर है। उतरना पड़ेगा देखने को। अरे बहुत बुरा गिर गया दोस्तों। अरे दोस्तों अब हम लोग गए। बच गए। चलो ऊपर निकल। ये हम लोग के सामने बोट है। बोट में ये गिराटे काट रही है उनको। तो ये रही है उनकी आज की नई वीडियो। हम लोग इससे पूरा रोड घूम सकते हैं। ओके बाय टाटा।